फिलहाल आपको ले चलते हैं ढाका, जहां हमारी संवाददाता नगमा मौजूद है। नगमा बताइए, आज के मैच के बारे में सौरव गांगुली ने क्या रणनीति बनाई है? नगमा रूठ गई, सब दिल टूट गई, हारे हारे हम तो हारे हारे हमको घंटा पटनी पड़ता है। क्या सोच दिया लोंडिया साइड नहीं होगी मुझसे? अबे 38 साल के बुड्ढे, सलमान खान से 5-6 साल छोटा होगा, लोंडिया पटा के दिखाऊंगा तुझे। और किसने कही? अरे यू रोड हमारा ही है। जब यू रोड बन रहे हैं ना, मैं, मेरे पापा, चाऊ पाऊ ताऊ साऊ सब यहीं खड़े। और मिस्त्री न्यू कह रहे आपका रोड कंप्लीट हो चुका है। जब तक यू रोड हमारा है तो आई बैक टू से दैट। स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहा दम था। मेरी किश्ती थी डूबी वहां। भैया सांप बना दे, सांप ऐसे लहरा लहरा क्यों नहीं? लहरा यही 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 लहरा यही यही। गाड़ी रोक। बढ़िया दरोगा। नमस्कार दरोगा साहब। नमस्कार। अबे गाड़ी रोक। साले 3 को बिठा के चला। तेरी चाहत के रहे बेचैन दिल, कब तक मिले कुछ मुझे कुछ पल गुर्बत के, फकीरम तेरी चाहत के रहे बेचैन।